एक जंगल में एक तोता रहता था जो बहुत शरारत करता था। वो कुछ फल खाता तो कुछ फल जमीन में फेंक देता था और जंगल में घूमते हुए सभी सोते जानवरों पर बार बार चोंच मारता रहता। तोते की शरारत से उल्लू, गिलहरी, खरगोश, हिरन बहुत परेशान होने लगे। सभी कबीरा के पास गए और तोते के बारे में बताया। कबीरा ने तोते को सबक सिखाने के लिए सभी जानवरों को बोला, सभी एक गुफा में चलो और तोते का एक पिंजरा गुफा में रख दो। तोता सभी जानवरों को गुफा में जाता देख रहा था और वहाँ जाकर बोलने लगा, सभी मुझसे डर गए ना। जैसे जैसे तोता गुफा की तरफ बढ़ता रहा वैसे ही कबीरा ने एक पिंजरे में तोते को बंद कर दिया। तोता पिंजरे में बंद परेशान होने लगा और उसे अपनी गलती का पता चला। वो सभी से माफी मांगने गया। आज के बाद न किसी को परेशान करूँगा और न फलों की बर्बादी करूँगा। सभी कबीरा के इस समझदारी की तारीफ करने लगे और कबीरा का धन्यवाद